अस्सलामुअलैकुम। आज का मेनू है क्विक एंड टेस्टी। मैंने बनाया है हैदराबाद का फेमस अंडे का खागीना। खागीने के साथ थोड़े से सॉफ्ट चावल, एक कंप्लीट मज़ेदार मील, प्रोटीन से भरा टिफ़िन हो गया डन। टिफ़िन आइडिया पसंद आया तो लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें। और साइड में क्रंची खीरे की कटिंग, कलरफुल भी और रिफ्रेशिंग भी। आप भी ट्राई करना ये सिंपल और टेस्टी कॉम्बो। मेरे बच्चे स्कूल में फुल पावर से पढ़ाई करेंगे इंशाल्लाह। अब देखते हैं सुपर डैड टिफ़िन टाइम पर पहुंचा पाते हैं या नहीं। तब तक के लिए बाय।